हाय गाइस, गुड मॉर्निंग। मेरी आवाज़ थोड़ी बैठ चुकी है एंड आई एम लुकिंग लाइक अ मैस, सो इग्नोर दैट। कैन यू जस्ट सॉरी फॉर द डिस्टर्बेंस विच हैपेंड बैक देन, बट अभी ये डे का व्यू है। आई गेस आप लोगों ने देखा होगा, बट स्टिल आई शो यू ऑल द डे का व्यू इन दिस पेंटिंग। सो गुड। नहीं, कोई नहीं खेल रहा। Hi. School. यहाँ पे जितनी ठंड होनी चाहिए उतनी फील नहीं हो रही ना? नहीं, अभी नहीं। हाँ दादा, क्या? यहाँ पे जितनी ठंड फील होनी चाहिए उतनी फील हो नहीं रही है ना? सुबह के टाइम पे आती तो होता है। बट अभी भी, अभी कहाँ सुबह नहीं है क्या? अच्छा फाइन, इट्स 10:16 बट स्टिल अभी नहीं है। अभी यहाँ खाना कांट इवन ओपन माई आईज। मैं तो अब भी सो के उठी हूँ फिर भी। The sun is directly. सगळ्यांना पहिला खायला रुकणार आहे आम्ही. अभी तो Hi guys, so today is day 2. Okay, ignore this, and I look like this. I guess it's cool. I just got this sort of a fake cold chain. It's not real cold, of course. So मेरे को काफ़ी टाइम से ना ट्राई करना था पोलो नेक पे something like this. एक मिनट रुक जा. And so yeah, it's day 2. एक्चुअली डे 2 काफ़ी पहले स्टार्ट हो चुका है. लाइक वी वेंट टू हैव सम ब्रेकफास्ट. हाँ मतलब हाँ गए, बट देन वी ऑर्डर्ड अनियन भजीज टू आवर रूम. काफ़ी अच्छे थे, क्रिस्पी थे. एंड नाउ वी आर हेडिंग आउट टू समवेयर वेयर यू विल गाइज नो बाद में. ये थोड़ी देर बाद एक और क्लिप आई पुट. टिल नाउ, अरे रुक जा, लेट मी टेक दिस bottle with me. I am so packed right now, like oh god, wait. हाँ रही हूँ, रुक जा. So I'm with a shawl which I'm using it as a scarf. My OOTD. OOTD. अरे यार OOTD. And I have a bottle. ये देख, bag. ये देख. हाँ बस, नहीं उधर और पास चले जाना. अरे यार नहीं, चलो. ये देख, ये देख. ब्रो फिल्म कर रही हूँ, थोड़ा तो ये पुश कर. रुक अभी देख. अरे यार रुक. सो जाए तो फिट भी आ जाएगा. तेरे को इसको मारने का, उसको नहीं. गॉड. एनीवेज, वर्ती हूँ. ये देख, ये देख, ये फाइनल शॉट. इधर था. फाइनल ओके. वहाँ जिम भी है, एज आई हैव शोन यू ऑल इन द फर्स्ट क्लिप. मे बी ये क्लिप्स काफ़ी लेट आएंगे, बट यस डाले यार. जब मैं फिल्म करती तभी क्यों नहीं डालता? तो तभी एक भी नहीं जाता. और अभी ऑफ स्क्रीन इसके 3 गए हैं. आई डोंट बिलीव, बट सो यस. कहाँ? यहाँ ऊपर जो है ना, सेकंड फ्लोर पे. यहाँ दादी, बुआ और भैया नीचे भी आ रहे हैं. And I hope I'll get some pics in this outfit because अभी हम लोग जा रहे निकल रहे हैं. काफ़ी रश में थे तो मैं अपने फ़ोटोज़ पहले नहीं खींच पाई. एंड आने के बाद पूरा हाय बिल्ली. Look at that बिल्ली. She's so cute. Look at that. यहाँ चली गई.
बहुत क्यूट थी बिल्ली। आज जो हाय बोला हाय। This we'll explore more things. I'll film it if I get to. So see you soon. Bye. Oh God! So finally we reached this place called Thanda Mamla. I love this name. So cool. So यहाँ पे हम थोड़ा अभी lunch वगैरह थोड़ा करेंगे. And then it's a play area over here. I was sitting there. Look at the height of this swing. Like मैं अभी गिरते गिरते बची हूँ. Like what are you doing? मेरे जूते खराब हो जाएंगे यहीं पे. Hi. Where we have come. कुत्तों की जगह और घोड़ों की. Yes. To ride a horse. Of course we won't be able to इधर ride पिटबुल it. है, राउटविलर है, ये खतरनाक डॉग है. Yes, and disclaimer, I am afraid of dogs. Yes, I am. I love हाँ puppies, तो but then... प्लीज आवाज कम रखना. क्यों? उनके कान नहीं खराब करना. अच्छा जी. Sunlight is really good. तो वहाँ ये लोग हाँ सी they are taking the horse and giving this one a ride. It's gonna be fun. Look at the flowers. मेरे बाल legit मैं सुबह से मैं सिर्फ एक ही शॉट ली उसमें मेरे बाल अच्छे लग रहे हैं. Otherwise the second shot I look like a mess. You know what I'm trying to say? A mess. You guys have to see this. It is real though. Hi. Hello. हॉर्स पे राइड करोगे? Yes. वहाँ ना अंदर की तरफ there's actually a cute सी बिल्ली over there. बहुत ही ज़्यादा क्यूट है. इतनी फ्लफी है वाइट कलर की और उसकी आँख. If you guys are a BTS fan, a BTS army, I must tell you वो यूंगी है वहाँ. It's sugar है. Legit उसके तरह एक बिल्ली है यार. It's so cute and fluffy. अगर मेरे को देखने का मौका मिला और अगर रिकॉर्ड करने का मौका मिला I'll show it to you all. Okay, don't worry. Till then, stay tuned. Bye. Are you sleepy? Such a sleepy baby. Sleepy baby. चल अभी. Bye, Chloe. हाँ. कहता है Yay! La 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 la. This is the literally best moment. I mean, look at the sunlight coming through the leaves. Riding a horse. Of course, not riding, but at least to pet you and
there are orange flowers. I saw a blue butterfly. I mean, 2 butterflies. That's so cool. Like, and the breeze. ठंडी मस्त लग रहा है. Ponies. See, ध्रुव भी वहाँ राइड कर रहा है आगे. Just got done with the horse riding. It was like wow. जहाँ से वो लोग लेके जा रहे थे ना, it was so peaceful. आजू बाजू में थोड़ा farm type था, झाड़ियाँ थी, sunlight was on point, flowers were there, butterflies, and everything was so peaceful and so good. I just love it. One of the finest experience. By the way, I came here to pick up the water bottle. प्यास लगी है काफी. Now I guess we're gonna go inside and maybe look around. अगर अंदर कुछ देखने जैसा होगा, because Dhruv wanted to see dogs that are Rottweilers, Bulldog, Pitbull, and German Shepherd is also there. I don't know. But there was a मैं cat का video भी बाद में डालूंगी. It was so fluffy. I've told you already. मैं बार-बार भूल क्यों जाती हूँ. Anyways. इधर ही हूँ.